तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे फ्रेंड्स। तो एक बार फिर मेरी ट्रिक्स की दुनिया में आप लोगों का बहुत बहुत वेलकम है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला हूं। कई लोग परेशान हैं कि उनकी जो टीवी है उसका साउंड नहीं आ रहा है, और स्पेशली अगर सोनी टीवी है तो उसके लिए स्पेशल है ये। बाकी अदर्स टीवी में भी आप इस वाले फीचर्स का यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है इसमें आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है, चाहे वो सॉफ्टवेयर से रिलेटेड हो चाहे हार्डवेयर से रिलेटेड हो, और कम पैसे में होगी फ्रेंड्स, ये बिलीव करिए। बस आपको करना क्या है कि इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना है, वीडियो को पूरा देखना है। स्किप करेंगे तो आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है आप सिस्टम को समझ ना पाए। तो आज जो वीडियो है ये बहुत ही वैल्यूएबल है, क्योंकि हर कोई इंसान टीवी देखता है और ऐसी प्रॉब्लम आती ही रहती है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं सोनी टीवी की, जिसमें क्या होता है कि फ्रेंड्स कभी कभी साउंड नहीं आता है। तो साउंड नहीं आता है, उसके दो रीजंस होते हैं। देखिए, पहला रीजन होता है कि उसका जो सॉफ्टवेयर है वो थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा हो, और दूसरा होता है कि उसका हार्डवेयर, यानी कि उसका या तो स्पीकर खराब हो गया हो या फिर मदरबोर्ड में कोई दिक्कत आ गई हो। बस यही प्रॉब्लम्स होती हैं, इसकी वजह से उसका साउंड नहीं आता है। उसको भी मैं आपको समझना बताऊंगा कि किसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। वो सिम्टम्स हमारी टीवी देती है, वो हमें बताती है कि हमें ये बताती है कि मुझ में क्या प्रॉब्लम है। तो लास्ट तक बने रहिए, और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देता हूं आप लोगों को, और आप लोगों को काफी हेल्प होगी। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको ये टीवी दिख रही है और आपको उसमें साउंड नहीं आ रहा होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो पहली प्रॉब्लम क्या होती है फ्रेंड्स कि सबसे पहले हमें इजी वे में, जो सबसे ज्यादा इजी है वो काम करना होता है। तो सबसे इजी क्या होता है, जो सॉफ्टवेयर है उसको हम सॉल्व करके देखेंगे कहीं सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम तो नहीं आ गई है। अब सॉफ्टवेयर को कैसे सही करना है वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके टीवी का रिमोट आपको ले लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरीके से आपको क्या करना है, रिमोट ले लेना है, और रिमोट में देखिए होम बटन होता है ये, ठीक है। इस होम बटन को जब हम दबाएंगे, ये देखिए ये होम बटन हमने दबाया फ्रेंड्स, जाएगा आपको दिख रहा होगा फेवरेट एप्लीकेशन मीडिया एंड सेटिंग। तो हमें क्या करना है फ्रेंड्स, सेटिंग में जाना है। सबसे पहले सेटिंग में जाने के बाद फिर हमें देखिए यहाँ पर ओके कर देना है, इसको ओके करके सेटिंग खोल लेना है। अब आपको यहाँ पे देखिए इतने सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं, इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले नीचे देखिए आपको पहले, अभी हम पिक्चर पे हैं, हमें क्या करना है, साउंड पे आना है, क्योंकि हमारी प्रॉब्लम साउंड की है तो साउंड पे आना है। साउंड में जाने के बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर ओके राइट हैंड साइड पे क्लिक करना है आपको। आपके रिमोट में देखिए इस तरीके का बना हुआ होता है, इधर करेंगे तो ये ऑप्शन इधर आ जाएगा, और इधर के ऑप्शन करने हैं तो आपको ये बटन दबाना है, ठीक है। इस बटन को दबाते ही क्या होगा, नीचे दिख रहा होगा कि डायरेक्ट स्पीकर पे आ रहा है, और जो स्पीकर पे आपको नीचे मैं दिखा दूं थोड़ा सा, देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, ऑडियो सिस्टम। तो दिक्कत ये है कि फ्रेंड्स इसमें ऑडियो सिस्टम हुआ है, तो सबसे पहले ये ऑडियो सिस्टम पे नहीं होना चाहिए। अगर ये ऑडियो सिस्टम पे रहेगा तो आपके जो ऑक्स में जो भी आपने होम थिएटर लगाया हुआ वहां पर आपका साउंड आएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, इसको टीवी पे करना है। तो देखिए अभी क्या करना है, देखिए यहाँ सामने रिमोट में ये ओके का बटन है, बीच में ओके करूंगा। ओके पे देखिए दो ऑप्शन आ चुके हैं, टीवी स्पीकर एंड ऑडियो स्पीकर। तो पहला तो आपको टीवी स्पीकर पे कर देना है। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट स्टेप लेना है। नेक्स्ट में हमें क्या करना है, देखिए ये तो सोनी की टीवी है तो इसमें आपको ऑप्शन साफ साफ दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अगर फ्रेंड्स आपकी कोई दूसरी टीवी है तो आपको क्या करना है, की है या वन प्लस की है, कोई भी टीवी है, उसमें हमें क्या करना है, जिस तरीके से हमने इसमें मेन्यू बटन दबाया है, मेन्यू बटन में जाएंगे, उसके बाद में नीचे आकर के सेटिंग में आएंगे। सेटिंग में आने के बाद में देखिए फ्रेंड्स उसमें डिवाइस प्रेफरेंसेस के नाम से एक ऑप्शन आता है, डिवाइस प्रेफरेंसेस, जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा होगा आपको। तो डिवाइस प्रेफरेंसेस पे क्लिक करना है, उसके बाद में देखिए साउंड में आना है। हमारी प्रॉब्लम साउंड में है, कोई भी टीवी हो फ्रेंड्स वहां पे आपको साउंड ढूंढ लेना है सेटिंग में जाकर के। जैसे ही वो सेटिंग में मिल जाता है उसके बाद में आपको और साउंड पे क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में आपको सिस्टम साउंड में जाना है, ठीक है। सिस्टम साउंड में जाने के बाद देखिए फ्रेंड्स कई बार क्या होता है कि सिस्टम साउंड में ऑफ रहता है, तो ऑफ होने पे क्या होता है कि टीवी की जो वॉल्यूम है वो आवाज नहीं आती है, तो आपको उसको ऑन कर देना है। अगर फिर भी नहीं होता है फ्रेंड्स, ठीक है, अब ये ध्यान देने वाली बात है, अगर इन दोनों तरीकों से भी आपका नहीं हुआ है तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, रिमोट से नीचे जाना है। देखिए मैं रिसेट पे आ चुका हूं, और रिसेट पे आने के बाद आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। अब पूछ रहा है कि आर यू श्योर यू वांट टू रीसेट द डिफॉल्ट सेटिंग्स, तो आपको क्या करना है, इसमें ओके करना है। कैंसिल पे रहेगा, आपको इधर करना है, देखिए लेफ्ट हैंड साइड में करेंगे हम, ओके पे आ जाएगा, उसके बाद इसको ओके कर देंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स 90% लोगों की प्रॉब्लम तो यही सॉल्व आती है।
और आपके टीवी में जो है वो साउंड आने लग जाता है। ठीक है, अब फ्रेंड्स दूसरी बात कर लेते हैं कि अगर फिर भी टीवी का साउंड नहीं आया है तो फिर क्या करना है। ये हमने इतना सारा काम कर लिया है, अभी भी हमारी टीवी का साउंड नहीं आया है। ठीक है, बट होता क्या है कि 90% लोगों का इतना करने से आ जाता है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम हो जाती है। तो हम लोगों ने ये सारे काम कर लिए लेकिन फिर भी हमारा साउंड नहीं आया है, तो घबराने की बात नहीं है, और सॉल्यूशन है मेरे पास में। देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है कि अगर सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम होती है तो साउंड क्या होता है, बिल्कुल भी नहीं आता है। और उसमें हम ये सारी चीजें करेंगे, रीसेट करेंगे या फिर सिस्टम का वॉल्यूम जो होता है वो ऑफ होता है तो उसको ऑन कर लेंगे तो 90% लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। बट अभी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं है। इसका क्या मतलब है फ्रेंड्स कि हमारी और कोई प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड्स सिंपल सी बात है कि अगर साउंड नहीं आ रहा है बिल्कुल भी और कुछ सुनाई नहीं दे रहा है तो इसका मतलब सिस्टम की प्रॉब्लम है। उसको हम सिस्टम को अपडेट भी कर सकते हैं और उसको रीसेट भी कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स अगर ऐसा हो रहा है कि आपके स्पीकर में आवाज नहीं आ रही है लेकिन एक इरिटेटेड साउंड आ रहा है जो किर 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 ऐसे आवाज आती है, अगर इस तरीके का आ रहा है तो आपको समझ लेना है कि आपकी टीवी के स्पीकर्स खराब हो गए हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स स्पीकर्स लेकिन खराब नहीं होते हैं। फ्रेंड्स क्या होता है कि स्पीकर बहुत कम चांस होते हैं खराब होने के। प्रॉब्लम क्या होती है कि उसके मदरबोर्ड में कोई ना कोई कंपोनेंट खराब हो जाता है। अब जो सोनी की टीवी होती है फ्रेंड्स, इसमें अगर आप सोनी कंपनी से कांटेक्ट करके कोई इंजीनियर बुलाएंगे तो क्या होता है, वो क्या करता है कि मदरबोर्ड को पूरा ही चेंज करता है। ठीक है, वो कोई कंपोनेंट चेंज नहीं करता है क्योंकि वहां से पूरा का पूरा ही मदरबोर्ड आता है और वो होता है बहुत ज्यादा कॉस्टली। जैसे कि लगभग मैं आपको बता दूं कि अगर आपका साउंड नहीं आ रहा है और मदरबोर्ड चेंज करना है तो लगभग 8,000 रुपए का खर्चा आपका आने वाला है। 8,000 रुपए तो फ्रेंड्स आपका मदरबोर्ड का रेट रहेगा, प्लस जीएसटी रहेगी 18%। उसके बाद है 1,000 रुपए आपको रिपेयरिंग के देने होंगे, प्लस अगर आपका मेट्रो सिटी में है तो 250 रुपए, और अगर नॉन मेट्रो है फ्रेंड्स तो आपको 500 रुपए और भी पे करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपके 10,000 रुपए लग जाएंगे साउंड को लाने के लिए। अब मैं आपको ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं कि आप सिर्फ 1,000 रुपए में आपका साउंड बिल्कुल ला सकते हैं, और 1,000 छोड़िए केवल 800 रुपए में ही आपका साउंड आ जाएगा। अब वो क्या तरीका है वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स वो क्या ट्रिक है, वो ये फ्रेंड्स ये है। ठीक है, आपको छोटा सा स्पीकर है फ्रेंड्स, ये बार स्पीकर बार है और ये अमेज़न से मात्र 700 रुपए में आपको मिल जाएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। टीवी में जो यूएसबी पोर्ट दिया होता है वहां पर जो इसकी यूएसबी आएगी उसको लगाना होता है, उसमें उससे क्या होता है कि इस वाले स्पीकर में पावर आ जाती है, और इसमें एक ऑक्स दिया हुआ होता है, उसको हमारे टीवी के ऑक्स में लगाना होता है, और क्या होता है कि फ्रेंड्स हमारा साउंड आने लग जाता है। कैसा आने लग जाता है मैं आपको भी करके दिखाता हूं। ये देखिए कितना स्मार्ट और स्लिम सा है, देखने में भी खराब नहीं लगता है, और सबसे बड़ी बात यह है फ्रेंड्स कि इसकी 2 ईयर वारंटी है। 700 रुपए में 2 ईयर वारंटी फ्रेंड्स, कहां पे 10,000 रुपए लग रहे थे, कहां आपका मैंने 700 रुपए में काम कर दिया है। अब इसको लगाना कैसे, ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसका यूएसबी आता है, ये यूएसबी टीवी की यूएसबी में लग जाएगा, और उसके बाद में ये ऑक्स है, इसको टीवी के ऑक्स में लगा देना है। जैसा कि आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा फ्रेंड्स, इस तरीके के पोर्ट्स होते हैं वहां पर, तो आपको क्या करना है, ये दोनों चीजें वहां लगा देना है। और लगाने के बाद में फ्रेंड्स देखिए, ये यहां पे देखिए फ्रेंड्स, ये वॉल्यूम को कम ज्यादा करने का भी इसमें सिस्टम दिया हुआ है, और इससे आप इसकी वॉल्यूम को कम ज्यादा कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है कि फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे इसको प्लस की तरफ ऊपर पूरा कर देना है, यानी कि वॉल्यूम खोल के रखनी है, और उसके बाद में जो भी आप सेटअप बॉक्स यूज कर रहे होंगे उसके वॉल्यूम से इसका वॉल्यूम कम ज्यादा हो जाता है। तो आपको बार बार इसको छेड़ने की जरूरत नहीं है, एक बार यहाँ पे सेट किया और लगाया और आपका काम परफेक्टली हो जाएगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। जैसा कि मैं आपको अभी चला के दिखाता हूँ। ठीक है, मैं लगाता हूँ एक बार इसमें, और उसके बाद में आप देखो कि इसका साउंड आ जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये मैंने कुछ अटैचमेंट लगाए हुए हैं इसमें, ऐसा ही सेम टीवी के अंदर होता है वहां पीछे की तरफ। ठीक है, लेकिन पी में कंजेस्टेड होता है तो मैंने एक अलग से अटैचमेंट लिया हुआ है इसमें। तो देखिए इस वाले यूएसबी में तो इसको लगाना है हमको। ठीक है, देखिए लगा दिया मैंने, और उसके बाद में देखिए ऑक्स में ऑक्स को लगा देना है। आपको आवाज आ गई होगी फ्रेंड्स। ठीक है, लगाते ही आवाज आने लगी है इसमें, टीपते हैं। तो फ्रेंड्स आपने देखा आपका साउंड आ चुका है, और बहुत ही कम पैसे में साउंड की प्रॉब्लम हमने सॉल्व कर दी है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये रिमोट है मेरे सेटअप बॉक्स का, और इससे देखिए जब मैं इसको कम करूंगा तो इसकी वॉल्यूम अपने आप कम होती जाएगी। ठीक है, तो आपको रिमोट से ही सारा काम हो जाएगा।
ये देखिए वॉल्यूम कम हो चुका है इसका, ठीक है। आपको बढ़ाना है तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं। तो इस तरीके से हम कम पैसे में और हमारा काम चला सकते हैं। तो आपको दिख रहा होगा बहुत ही अच्छा साउंड आ रहा है फ्रेंड्स, और काफी अच्छी चीज है। 2 ईयर वारंटी है इसकी। और अगर आप इसकी फुल डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो कुछ दिनों में मैं इसकी वीडियो भी डाल दूंगा। आज का जो वीडियो हमारा था वो साउंड को ठीक करने का था। अगर टीवी के स्पीकर्स में आवाज नहीं आ रही है तो कैसे ठीक करेंगे, वो हमारा बिल्कुल परफेक्टली ठीक हो चुका है। तो आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को समझ में भी आया होगा और अच्छा भी लगा होगा कि 10,000 का काम हमने सिर्फ 700 रुपए में कर लिया है, और इस तरीके से हम हमारी टीवी की आवाज की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज मैंने आपको बताया था, इसमें आपको सोनी टीवी थी मेरी, तो सोनी टीवी के बारे में बताया है मैंने कि इस तरीके से अगर आवाज खराब हो जाती है तो आपको किस तरीके से ठीक करना है। इस तरह की वीडियो को लेकर मैं आता हूं, तो आप लोग मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं और किसी प्रॉब्लम को लेकर के नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू।